हेलो दोस्तों, आज हम डबल डोर फ्रिज का कंप्रेसर चेक करने के लिए आए हैं। ये फ्रिज बिल्कुल बंद है और ये काम नहीं कर रहा है, तो हमने इसके ओवरलोड लीड को चेक किया है तो ये सड़ा हुआ है। और इसे मेन लीड द्वारा चेक करके इसे स्टार्ट किया है तो ये गर्म करने लगा, कंप्रेसर स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसका ये रिले ओवरलोड बदलेंगे और देखेंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो लड़का ये रिले ओवरलोड को चेंज कर रहा है। तो ये हमने रिले ओवरलोड को चेंज कर दिया और जब उसको स्टार्ट किया तो फ्रिज स्टार्ट हो गया और काम करना शुरू कर दिया।